आप जैसा बोलिएगा बच्चे वैसा होने लगेंगे। घर में किसी बच्चे को कहिए गधा है, गधा है, गधा है, 10 बार सुनने के बाद वो शीशे के सामने खड़ा होगा। हम सही में गधा है का? वो अपने को गधा मानने लगा, नहीं होगा तो गधा हो जाएगा। छोटी छोटी बच्चियां हैं, बच्चियों को ठीक है, बेटियां सुंदर है, बड़ी सुंदर है, बड़ी अच्छी है, ये बोलिए, लेकिन साथ में ये भी बोलिए बहुत विद्वान है, बहुत हार्ड वर्कर है, एक क्या इंटेलिजेंट है, ऐसा बोलिए। जो हम बोलेंगे बच्चे वो बनने का स्वभाव बना लेते हैं। बच्चों को हम जो बोलेंगे बच्चे वही बनने लगेंगे। कई घर के माई बाप गधा है, बैल है, बैल, वो बैल बन जाएगा। जिसका हम चिंतन करेंगे उसका स्वभाव हमारे व्यवहार में दिखाई पड़ेगा।